फ्रेंड्स, आपका अपने चैनल बादशाह चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। आज लाया हमें देखो छोटा क्यूट सा बर्ड्स है ये, और इसके मदर फादर ने इसे घोंसले से रिमूव कर दिया, बाहर फेंक दिया। हमने दोबारा रखा, फिर घेर दिया उन्होंने। मैं कहा ऐसे तो मर जाएगा ये। तो अब हमारा भाई हैं, वो इसे तैयार कर रहे हैं। देखते हैं ये तैयार हो पाएगा कि नहीं। नेक्स्ट वीडियो में अगर ये होगा तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊँगा ये कैसा बन गया। अभी ये जस्ट एग से बाहर आया ही है, वो वीडियो है ये इसकी। और आप कमेंट करें और बताएं ये बर्ड्स आगे इसको क्या देना चाहिए, और ये आगे चलेगा या नहीं चलेगा। और चैनल पे नहीं है तो चैनल कर लीजिए सब्सक्राइब, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि इस तरह की बेसिक वीडियो मैं आप तक लाता रहूँ। थैंक यू फ्रेंड्स।